गाड़ी स्टार्ट है और स्टार्ट टाइम अगर उसके अंदर जैसे आप देखते हैं बोनट खोलने के बाद अगर आपको इस टाइप के साउंड सुनने में आ रहे हैं, जैसे घुंघरू बज रहे हैं गाड़ी के अंदर, अगर इस टाइप के साउंड आपकी गाड़ी के अंदर आ रहे हैं तो उसका जो है क्लच बेरिंग आवाज़ कर रहा है गाड़ी का। तो आप कैसे फिक्स कर सकते हैं मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। तो जैसे ही आप ये वायर देख पा रहे, क्लच की वायर है यहाँ पे फोग में जो लगी हुई है, आप इसे एडजस्ट करके जो है कर सकते हैं। आप इसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं जो कि आवाज़ बंद हो जाएगी इसकी। जैसे मैं करूँगा यहाँ से तो आप सुन नहीं पा रहे हो, आवाज़ बिल्कुल बंद हो गई है ये। अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी आवाज़ आ रही है तो आप यहाँ से कर सकते हैं इसकी सेटिंग। अगर फिर भी आवाज़ बंद नहीं हो रही है तो आपको जो है क्लच बेरिंग ख़राब हुआ है तो आपको रिप्लेस कराना पड़ेगा। अगर आपका क्लच बेरिंग ठीक है तो यहाँ से क्लच की प्लेट सेट करने से ही आपकी जो आवाज़ है वो बंद हो जाएगी।